हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। यह है मोबाइल सैमसंग 1200 हुआ है। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग हमारे वीडियो को जो है ना लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। यह है सैमसंग 1200 हुआ। इसका जो है ना बैटरी कनेक्टर BC ये जो है ना ख़राब हो चुका है। तो चलिए इसका आज BC चेंज करते हैं। इस पर हमने पेस्ट डाल दिए। ये BC को अब रिमूव करते हैं। SMD से जो है ना एयर और हॉट को गर्म को जो है ना सेट किए हुए हैं प्रॉपर तरीक़ा से। इसको जो है ना गर्म करने के बाद ये जो है ना मेरा BC रिमूव हो जाएगा। ये देखिए मेरा BC रिमूव हो गया। इसको जो है ना अच्छे तरीक़ा से जो है ना वॉश कर लेना है। वॉश हो गया। चलिए अब BC हम इसमें लगाते हैं। बैटरी कनेक्ट कर यहाँ हम जो है ना देखिए मेरा BC प्रॉपर तरीक़ा से नहीं लग सका। अब हम जो है ना इसको शोल्डर से लगाएंगे। ये सैमसंग 1200 वाई का जो BC है, आप जो है ना SMD से अच्छा जो है ना शोल्डर से आप इसको लगा सकते हैं। आप इसको जो है ना उखाड़ लीजिए SMD से, बट इसको लगाइए आप शोल्डर से। ये प्रॉपर तरीक़ा से बैठ जाता है। SMD से जो है ना उतना अच्छा नहीं बैठ पाता है। ये सैमसंग 1200 वाई का बैटरी कनेक्टर है। हमने पहले जो है ना SMD से लगाने का प्रयास किए, इसीलिए कि जो कि हमको दिखाना था कि ये जो है ना SMD से लगाने में थोड़ा दिक्कत करता है, बट आप शोल्डर से लगाइए आसानी तरीक़ा से लग जाता है। ये देखिए मेरा BC
लग गया बैटरी कनेक्टर। देखते हैं कितना आसानी से ये बैठ गया। भैया बैटरी नहीं था चार 6 तो 6 घंटा। देख सकते हैं कि मेरा मोबाइल जो है ना ऑन हो गया बैटरी कनेक्टर लगाने के बाद। अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो आप लोग लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।